हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा चैनल मुन्नी का जायका। तो आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन बिरयानी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने 1 किलो चिकन ले ली, अच्छे से धो ली हूँ इसको 3-4 पानी से। अब इसमें जो जो ऐड करेंगे हम वो मसाले बता रही हूँ आपको। 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, 1 कटोरा दही, 1 मुट्ठी कोतमीर, 1 मुट्ठी पुदीना, 5-6 हरी मिर्च जो मैंने ऐसे टुकड़ों में काट ली हूँ, 4 बड़े टमाटर ली हूँ जो ऐसे काट ली हूँ, और ये 5 बड़े कांदे हैं जो इसको भी मैंने काट ली हूँ। कांदे का अभी हमको ज़रूरत नहीं है, ये बाद में ऐड होगा। और 1 किलो मैंने बासमती राइस ली हूँ बिरयानी की, जो इसको भी 5-6 पानी से धो के इसको मैंने भिगा ली हूँ। तो अब हम चिकन में मसाले ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाह। अदरक लहसुन का पेस्ट, दही, टमाटर, कोतमीर, पुदीना, हरी मिर्च। अब इसमें ऐड करेंगे 2 चम्मच बड़े धनिया की फुक्की, 2 चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, 1 छोटा चम्मच हल्दी, 1 छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, 2 चम्मच छोटा जीरा का पाउडर, 1 चम्मच गरम मसाले का पाउडर। अब ये हम पूरा मिला लेंगे। सबको अच्छे से मिला लेंगे हम। ये बहुत अच्छी बिरयानी बनती है, आप भी ट्राई करना। मेरे घर में बिरयानी में मसाले कम खाते, इसलिए मसाले कम डाली हूँ मैं। आपको मसाले अगर पसंद है तो आप ज़्यादा ऐड कर सकते हो। तो देख सकते हैं मसाले हमने मिला लिए हैं। अब इसको कवर करके हम आधा घंटा रख देंगे। Few inches later. तो देख सकते हैं गैस मैंने चालू करी, 2 पतीला रखी हूँ, 1 चावल के लिए, 1 सालन के लिए। तो इसमें हम चिकन बनाएंगे। तो हमारा पतीला गर्म हो चुका है, हम इसमें ऐड करेंगे तेल। इसमें इसमें ऐड करेंगे हम प्याज, जो प्याज में काट के रखी थी उसको हम ब्राउन कर लेंगे। इसमें अब ये लाल होए तक हम इसको पका लेंगे। और देखिए यहाँ मैं दूसरा टोप रखी हूँ, देख सकते हैं दूसरा टोप रखी हूँ मैं इधर चावल के लिए। यहाँ मैंने पानी गर्म होने के लिए रख चुकी थी। तो इसमें हम ऐड करेंगे 2-3 नींबू के टुकड़े, 5-6 तेजपत्ते, 1 चम्मच साजीरा, 5-6 हरी मिर्ची, 2 स्टार, 2 दालचीनी, 2 बड़ी इलायची, 5-6 लौंग और नमक। अब इसको उबले तक हम ढक के रखेंगे। तो देख सकते हैं प्याज हमारा ब्राउन हो चुका है। देखिए एक साइज का प्याज काटेंगे ना तो कितने अच्छे से वो ब्राउन होता है। तो इसमें से थोड़ा सा प्याज मैं निकाल लूँगी, सर्व करने के टाइम ऊपर से डालूँगी। अब जो हमने चिकन रखे थे वो चिकन हम इसमें ऐड करें।
चिकन हमारा आधा घंटा हो चुका है और इसमें मैं नमक डालना भूल गई थी, तो मैं बाद में ऐड करी हूँ नमक चिकन में। पानी हमको ऐड करना नहीं है क्योंकि इसमें पानी दही का छूटेगा, इसलिए हम पानी नहीं ऐड करेंगे इसमें। अब इसको ढक लेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ हमारा पानी गर्म हो चुका है चावल का। तो अब जो है ना, इसमें जो हमने नींबू वींबू रखे हैं उसको निकाल लेंगे हम। तो देख सकते हैं चावल हमने आधा घंटा भिगाने रख दिए थे, अब इसमें ऐड करें इसमें। चावल को भी हम ढक लेंगे। ढकने के बाद इसको हम थोड़ा टाइम पका लेंगे। चावल एकदम पूरा पकाना नहीं है, इसको थोड़ा सा मतलब जैसे दबाते हैं, तो मैं बता दूंगी आपको। तो इसको भी ढक के हम पका लेंगे। तो देख सकते हैं चावल हमारे हो चुके हैं। मैं आपको बताती हूँ, देखिए हमारे चावल एक कनी रह गई है। अब हम गैस बुझाएंगे और इसका पानी निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं पानी हमारा सूख गया है, तेल हमारा छोड़ दिया चिकन ने। तो ये हमारा चिकन हो चुका है। इससे मतलब अब इसमें हम चावल वावल ऐड करके आपको बताते हैं। देखिए चिकन हमारा गल चुका है। अब हम गैस बंद करेंगे। तो देख सकते हैं गैस से मैंने पतीला नीचे रखी हूँ। अब इसमें से थोड़ा हम चिकन निकाल लेंगे क्योंकि 2 लेयर बनाएंगे हम। बिस्मिल्लाह, खुशबू इतनी अच्छी आ रही है मसाले की। थोड़ा इसमें से तेल भी हम निकाल लेंगे, हल्का सा। ये ऊपर से डालेंगे हम इसमें तेल। अब इसमें हम थोड़ा सा जो ब्रिस्ता हम रखे थे वो थोड़ा सा ऐड कर लेंगे। थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, अब यहाँ मैंने दूध ले ली हूँ। इसमें हम डालेंगे केवड़ा वाटर। आप कोई भी केवड़ा वाटर यूज़ करते तो आप डाल सकते हैं। ये खुशबू के लिए है। इसे भी थोड़ा हम ऐड कर लेंगे, थोड़ा ऊपर डालेंगे हम। इसमें ऐड करेंगे हम चावल। बिस्मिल्लाह। चावल देख रहे हैं हमारा कितना खिला खिला बना है। इसी तरह से हम 2 लेयर बना लेंगे। अब जो मसाला मैंने रखी थी आधा चिकन, वो भी ऐड करेंगे। ये तेल मैं ऊपर से ऐड करूंगी। इसमें भी हम थोड़ा सा ब्रिस्ता रखेंगे। उसी तरीके से इसमें थोड़ा सा गरम मसाला, हल्का हल्का, थोड़ा सा केवड़ा और दूध। अब जो बचे हुए चावल हैं हम वो भी ऐड कर लें।
इसमें डालेंगे बिरिस्ता, इसमें 2-3 नींबू कटे हुए, 2-3 टमाटर। अब जो खुशबू वाला पानी बनाए थे हम दूध में ऐड करे थे वो डालेंगे। ये है जलेबी का रंग, इसको भी हमने दूध में थोड़ा सा ऐड कर लिया है। आपको नहीं डालना है तो कोई बात नहीं। अब इसमें ऐड करेंगे हम देसी घी। दो से 3 चम्मच मैंने देसी घी डाली हूँ। अब इसको हम कवर कर लेंगे। आप किससे भी कवर कर सकते हैं, कपड़े से कीजिए या पेपर रखिए। मैं इससे कवर कर लूँगी। देख सकते हैं आप, इसको मैंने कवर कर ली हूँ। अगर आपका पतीला अगर पतला है तो आप नीचे तवा रख सकते हो, अगर जाड़ा है तो आप तवा मत रखिए। अब इसको मैं गैस पे रखूँगी। चलिए देख सकते हैं गैस मैंने चालू कर दी हूँ। पतीला में रखूँगी। बिस्मिल्लाह। गैस हमारा स्लो ही है क्योंकि चावल हमारे पके हुए हैं, कोई फास्ट में रखना नहीं है। ज़्यादा शेरवा वाला चिकन नहीं है मेरा, तो हम इसको 10 से 15 से 20 मिनट ऐसे ही दम पे रखेंगे। तो चलिए 15-20 मिनट के बाद मिलेंगे। अच्छा, तो देख सकते हैं 15 मिनट हमारे हो चुके हैं। मैं गैस बुझा दी हूँ। अब मैं इसको खोल के आपको बता रही हूँ। बिस्मिल्लाह। देख सकते हैं आप, माशाल्लाह इसकी खुशबू इतनी अच्छी आ रही है। देखिए आपको बता रही हूँ मैं, ये देखिए कितने अच्छे खिले खिले चावल मेरे बने हैं। देख सकते हैं। अब मैं इसको आपको सर्व करके बताती हूँ। तो देख सकते गाइस, हमारा चिकन बिरयानी तैयार हो चुका है। आप भी बनाइए और खाइए और कमेंट में मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा। और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और फिर मिलेंगे ऐसे और रेसिपी के साथ। बाय बाय।